अस्सलाम वालेकुम। जमाली बर्ड एवरी में आप सब भाइयों को खुशामदीद कहते हैं। मैं आपका अपना होस्ट शाहबुद्दीन जमाली। उम्मीद करता हूं कि मेरे दोस्त, मेरे भाई, मेरी बहनें, मेरे बुज़ुर्ग सब ठीक होंगे और खैरियत और आफियत से होंगे। काफ़ी टाइम के बाद एक व्लॉग बनाना, काफ़ी टाइम के बाद आपसे बात करना, काफ़ी टाइम के बाद इस हॉबी में आकर आपसे बात करना। वीडियो ना बनाने का मकसद वो सिर्फ यही था कि जो हालात चल रहे थे, काफ़ी सारे दोस्त तो ये बोल रहे थे कि यार देखें, इस चीज़ पे हर कोई सियासत कर रहा है। इस टाइम हर कोई सियासत कर रहा है, हर कोई सियासत कर रहा था। अभी तक भी लोगों को फंसाया जा रहा था, मगर आज जब ये चीज़ सामने आ गई कि देखें, जो मैं हर वीडियो में बोल रहा था, मैं चीख चीख के बोल रहा था कि भाई कुछ नहीं होने वाला, कुछ नहीं होगा। तो काफ़ी सारे दोस्त एतराज़ भी करते थे, काफ़ी सारे दोस्त ये भी बोलते थे कि यार आप जो है ना लोगों को गुमराह कर रहे हैं। सर, मैं लोगों को गुमराह नहीं कर रहा था। मैं सिर्फ लोगों को इतना बता रहा था कि जो हकीकत थी, जो लोगों के साथ पहले हो चुका था, मैं ये नहीं चाह रहा था कि फिर से लोग फंस जाएं इस एवरी में, इस हॉबी में लोग फंस जाएं, लोग बर्ड लेते जाएं फिर पछताएं। तो मैं ये नहीं चाह रहा था, तो इस वजह से मैं थोड़ा दूर हो गया था। देखिए दोस्तों, अगर ये काम, ये बिजनेस जिस पे हम फंस गए, अगर ये काम वाकई एक बुनियादी काम होता, अगर ये काम वाकई एक मतलब कि इसका कोई फ्यूचर होता, तो हम बोलते कि यार हाँ बिल्कुल इस चीज़ का फ्यूचर भी है, इस चीज़ को आगे जाना भी है। अगर ये काम इतना ही आसान, मतलब कि इतना प्रॉफिट, इतना आसान और इतना जो है ना ये काम आगे चलता, तो भाई जो बड़े बड़े मतलब के बिजनेसमैन है, जिसमें मैं ये बोलूं कि यार ये जो है ना मलिक रियाज हो गया हमारा, और उसके साथ साथ जो है ना अंबानी साहब हो गए, इंडिया वाले अंबानी, तो ये बर्ड का काम करते ना। फिर ये जो लोग हैं, ये क्यों मतलब के बजाय के दूसरे, मतलब इतना प्रॉफिट, तो जब जो लोग हमें बता रहे थे कि इतना प्रॉफिट है, इतना फ़ायदा है और सब कुछ हमें बता रहे थे, तो मैं सिर्फ ये चंद अल्फाज बोलूँगा कि अगर इस काम में, इस हॉबी में, इस एवरी में अगर इतना प्रॉफिट है और इसका इतना फ्यूचर था, और ये मतलब के लोगों को इतना गुमराह किया गया, हमें भी किया गया, इतने ख्वाब लोगों को दिखाए लोगों ने, तो मलिक रियाज ये जो काम कर रहे हैं, मतलब कि ये छोड़ दें, बर्ड में आ जाते। अंबानी साहब भी जो है ना बर्ड में आ जाते ना। ऐसा नहीं है। सिर्फ आपको गुमराह करने का मतलब था, सिर्फ आपको लूटने का मकसद था, सिर्फ आपको मतलब के न्यू फेंसियर को लाके खुद निकलने का जो ना ये मकसद था। तो दोस्तों, इस वजह से अब भी जो हालात चल रहे हैं, कुछ भी होता, देखें, हमने खुद ने भी ये देखा कि यार बस ऐसा काम चल रहा है, इतना प्रॉफिट है, ऐसा है, वैसा है, मतलब क्या हुआ? कुछ भी नहीं हुआ। यस, हकीकत है ना, कुछ भी नहीं हुआ। मैं हंस के बोल रहा हूँ कि अगर ऐसा होता तो अंबानी, मलिक रियाज, पता नहीं कितने कितने बिजनेसमैन है, कितने कितने मतलब बड़े लोग हैं इस टाइम भी, तो वो भी बर्ड का काम शुरू कर देते यार, इसमें तो बहुत प्रॉफिट है। ये सिर्फ हमें दिखाया गया, जैसे ये होता है कि आईना जो है ना वो सच दिखाता है, बाकी तो इंसान अंदर से कुछ होता है, बाहर से कुछ होता है। तो इस टाइम भी मैं अपने दोस्तों को ये बोलूँगा कि मुख्तसर पैर रखें, जितने रेट में जा रहे हैं निकालें, खुद को भी रिलैक्स रखें और अपनी हॉबी को एंजॉय करें, एज द शौक करें।
शौक करें, बिजनेस का ना सोचें। हालात इतने गिर गए हैं कि मैं आपको खुल के बता भी नहीं सकता। इस टाइम जो बर्ड के हालात हैं और जो काम चल रहा है, तो मैं ये बोल रहा हूँ कि मैं खुल के आपको बता भी नहीं सकता। मेरे खुलने से ऐसा ना हो कि काफ़ी सारे मेरे दोस्त, काफ़ी सारे मेरे फैंसियर, काफ़ी सारे मेरे चाहने वाले मुझसे नाराज़ हो जाएं। तो इस हिसाब से आप, मेरा आज सिर्फ आने का मतलब और मकसद ये था इतने टाइम के बाद कि मैं अपने दोस्तों तक ये सिर्फ बात पहुँचाऊँ कि अभी तक भी हालात ठीक नहीं हुए हैं। धोखेबाजी से, झूठ से, फरेब से बचें। सिर्फ चंद पैर रखें अपने शौक के लिए। हाँ, अगर आपको रखना है तो आप बड़ों में से एक आधा पैर भी रख सकते हैं, मतलब रिंग नेक में हो गया। उसके अलावा जो है ना, मतलब कि अल्लाह आपका भला करे। जो भी बड़े बर्ड हैं जिसमें आपका सन किन्नौर हो गया, किन्नौर हो गया, रेट इनके भी गिरे हुए हैं, मगर इनके जो बच्चे आएंगे वो आपको कभी नुकसान नहीं देंगे। तो अगली वीडियो में फिर मिलेंगे एक और टॉपिक के साथ। तो जल्दी से हमारा चैनल सब्सक्राइब भी करें, हमें लाइक भी करें। बाकी धोखेबाजों से बचें, किसी की बातों पे ना आए, अपने शौक को, अपनी एवरी को एंजॉय करते रहें। हालात इस टाइम बहुत बुरे हैं, ये मैं आपको दिल की बात बता रहा हूँ, हालात इस टाइम बहुत बुरे हैं। तो दोस्तों, जिस भाई ने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब करें और हमें लाइक करें। अस्सलाम वालेकुम।